सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय शॉर्ट वीडियो। तो गाइस आज हम आपके लिए बहुत बढ़िया एसी लेकर आए हैं। तो गाइस जो हमारा थर्ड नंबर पर एसी है ये है ब्लू स्टार एसी। अगर आपको चाहिए तो गाइस अमेज़न पर जाओ और ये सर्च कर ले लो। और गाइस जो हमारा सेकंड जो नंबर का है वो है गाइस व्हर्लपूल का एसी। गाइस ये बहुत बढ़िया एसी है। अगर आपको इसको भी लेना होगा तो गाइस इसकी जो लिखी है इन्फॉर्मेशन अगर लेनी होगा तो इसको देख लेना। और गाइस अगर उससे पहले अगर अपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब एंड लाइक एंड भाई बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर दो, ठीक है। तो गाइस हमारा जो फर्स्ट नंबर पे एसी आता है वो उसका नाम जान दो, जो है सैमसंग का एसी। अगर आपको इसको चाहिए होगा तो गाइस इसका अमेज़न पर अभी ग्रेट इंडिया फेस्टिवल चल रहा है तो बहुत कम हो गए रेट। अगर आपको चाहिए तो अमेज़न पर जल्दी से जल्दी जाओ एंड लाइक कर देना भाई। छोट